हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि Vivo Y38 5G फ़ोन में आप अगर रिंगटोन लगाना चाहते हो तो कैसे लगा पाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको ज़रूर समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे लिखा होगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप लोग यहाँ से अपने पसंद की लगा सकते हो। ठीक है, जो आपको अच्छी लगे वो आप लगा सकते हो। ठीक है, उसके बाद बैक आ जाना है। बैक आ जाना, उसके बाद यहाँ पे देखोगे रिंगटोन की जो वॉल्यूम होती है आप जोर धीरा कर सकते हो, अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।